नमदूनसल्हीनसम्म करीम मेरे इंतहाई वाजिब्लर मोहतरम मुसलमान भाइयों आप सब की इलम में है कि फ़लस्तीन में हमारे मुसलमान भाई पर इसराइली की तरफ से मजालम डाए जाते रहे हैं और हम बहसीती मुसलमान क्या फरीज़ा अदा कर सकते हैं और हम बहसीती मुसलमान अपनी मुसलमान भाइयों की क्या तावन कर सकते हैं और ये भी आपको बखूबी मालूम हो चुका होगा कि कल पाकिस्तान में कौमी कॉन्फ्रेंस में हमारे पाकिस्तान के बड़े बड़े अकाबिर कराम ने जिहाद का फतवा जारी कर दिया यानी ये फतवा दे दिया गया कि अब मुसलमानों पर दर्जा बदर्जा जहाद फ़र्ज हो चुका है रियासत पर बहसीती रियासत और रियासत और मुल्क की आम मुसलमानों पर बहसीती एक मुस्लिम मजलूम मुसलमानों के साथ अमलन ताउन करना यही जिहाद हम मुसलमानों पर भी फ़र्ज़ हो चुका है और ये फतवा जारी कर दी गई है पाकिस्तानी ने जिहाद की फर्जियत का फतवा दे दिया लेकिन अब हुकुमरान तबका तो जिहाद नहीं करता तो फिर शरण ज़िम्मेदारी आम मुसलमानों ही की बनती है कि जिहाद अमलन करे और यही बात हमारी दिन इस्लाम की फ़क अरबा यानी हनफी मालिकी शाफी हम्बली ये तीनों मसल के इस बात पर मुत्तफिक है कि अगर इमाम यानी हुकुमरान जिहाद को छोड़ दे या उसकी राह में रुकावट बने तो उस मुल्क की मुसलमानों पर बिलखसूसम हक पर लाज़िम हो जाता है कि अपनी ताकत के मुताबिक उस फरीज़े को अदा करे मुलाजा कीजिए इमाम इब्न आबिदीन शामी फरमाते हैं व इन तय जिहाद वलम सुलतान का इमम बिही यमसलिमून बनफिम बे क़द्र ताकत हिम तर्जमा जब जिहाद फ़र्ज आयन हो जाए और सुल्तान यानी हुक्मरान उसको अंजाम न दी तो मुसलमानों पर लाजिम है कि अपनी इस्तेतात के मुताबिक खुद उसको अंजाम दे इसी तरह अलामा इबन कुदामा हम्बली रहमल फरमाते हैं तयनजिहादरकिल इमाम लहू अवाजहू वजब आरमसलिमिनयाम बी कद्र इस्तिन तर्जुमा जब जहाद फ़रजाइन हो जाए इमाम यानी हुक्मरान के चोड़ने या इसकी कमज़ोरी की वजह से तो मुसलमानों पर लाजिम है कि अपनी ताकत के मुताबिक उसको अदा करे इसी तरह अलामा अलाउद्दीन का सानी हनफ रहा लिखते हैं फिन तरक अमाम बिलजिहाद यमुसलिमिनयाम बही बनफी तर्जुम अगर इमाम यानी हाकििम वक्त जिहाद को अंजाम न दे तो मुसलमानों पर लाजिम हो जाता है कि वो खुद उस फरीज़े को अंजाम दे इसी तरह अलामा जरकानी मालिकी रहमोल्ला लिखते हैं عن तका असल على المسلمين एज يجتهدوا बेनफम फी तर्जुमा अगर इमाम जिहाद के बारे में सुस्ती करें तो मुसलमानों पर लाजम है कि वो खुद उसकी कोशिश करे ये दीन इस्लाम की अम अरबा की मतफ़ का मौकफ़ है कि जब हुक्मरान तबका जहाँ फरजयन के वक़्त सुस्ती इख्तीार करे वो जिहाद अमलन शुरू न करे या रुकावट बने तो उस मुल्क और उस वक्त के आम मुसलमानों पर फ़र्ज हो जाता है कि वो खुद अपनी इस्तात के मुताबिक इस अमरी जिहाद में अपना किरदार अदा करे और अपना हिस्सा डाले लिहाजा अमला ताउन करने का फतवा जारी कर दिया गया है अब हम मुसलमानों पर फ़र्ज हो चुका है कि हम अपनी इस्तात के मुताबिक जिहाद में अपना हिस्सा डाले तआला ख़ैर।